नमस्कार दोस्तों। जो आज का जो हम टॉपिक जो डिस्कस करने जा रहे हैं, टॉपिक का नाम है रिस्पायरेटरी सिस्टम ड्रग। रिस्पायरेटरी का मतलब क्या है? श्वसन। सिस्टम का मतलब क्या है? तंत्र, मतलब श्वसन तंत्र। तो आज जो हम जो है रिस्पायरेटरी सिस्टम से जो रिलेटेड जो डिसऑर्डर है, आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे और उनको जो ट्रीट करने के लिए जो ड्रग यूज में लाई जाती है, हम उनके बारे में पढ़ेंगे। लेट्स हम स्टार्ट करते हैं। ये फर्स्ट ऑफ जो क्या है, रिस्पायरेटरी सिस्टम जो है का स्ट्रक्चर्स है। जैसे दिया गया, फर्स्ट क्या नेजल कैविटी है, इसके अंदर क्या जो पैरानेजल साइनस या नोस्ट्रिल जो प्रेजेंट रहते हैं। उसके बाद फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद अपना लैरिंग्स, लैरिंग्स के बाद अंदर ट्रैकिया आ जाता है। ट्रैकिया आने के बाद जो है लंग्स के अंदर क्या जो ब्रोंक्यूल्स जो डिवाइडेड होती है, राइट मेन ब्रोंक्यूल्स, लेफ्ट ये ब्रोंक्यूल्स। ब्रोंक्यूल्स के बाद क्या एल्वोइली, जिसमें किया जाए जो गैसेज है जो उसका क्या है चेंज होना, जो एयर्स है उनका चेंज होना। नीचे क्या है अपना डायफ्राम आ जाता है और रिब्स। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। वी विल स्टडी टू कैटेगरी, जो हम जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो डिसऑर्डर है उसके बारे में जो पढ़ने वाले। फर्स्ट क्या ब्रोंकोल अस्थमा, नेक्स्ट और दूसरा क्या है कफ। तो फर्स्ट क्या है अस्थमा क्या है? अस्थमा इज ए क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर ऑफ ब्रोंक्यूल एयरवे दैट रिजल्ट इन एयरवे ऑब्स्ट्रक्शंस। एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन मतलब एयरवे के अंदर क्या ऑब्स्ट्रक्शन होना इन रिस्पॉन्स टू, किसके रिस्पॉन्स से? एक्सटर्नल स्टिमुली जैसे पोलन ग्रेन्स, कोल्ड एयर एंड तंबाकू स्मोक। मतलब अस्थमा क्या है? एक क्रोनिक, क्रोनिक मतलब क्या है लॉन्ग ड्यूरेशन, लंबे समय तक क्या है, एक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है। इसके अंदर क्या होता है, जो हमारे जो ट्रैकिया के अंदर जो जाने के बाद जो लंग्स के अंदर जो ब्रोंक्यूल्स जो डिवाइड होती है, उन ब्रोंक्यूल्स में क्या ऑब्स्ट्रक्शन हो जाना। ऑब्स्ट्रक्शन होने के बाद मतलब क्या है, जो इनका जो नॉर्मल जो ब्रोंकियल्स थी, उस नॉर्मल ब्रोंकियल्स से उनका जो है स्ट्रक्चर जो शेप है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाना, मतलब सिकुड़ जाना, जिससे कि उसमें से जो है जो एयरवे जो एयर फ्लो हो रहा था वो क्या है प्रॉपर वे में क्या है जो एयर फ्लो जो है वो नहीं हो पाता है, जिससे कि जो ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो प्रॉपरली क्या है जो एल्वोली तक नहीं हो पहुंच पाती, जिससे कि जो पेशेंट्स है, जो अस्थमा पेशेंट्स है, उसको क्या है हार्ड ब्रीथ, सांस लेने में क्या है तकलीफ होती है। वो किसके रिस्पॉन्स से होती है? एक्सटर्नल स्टिमुलाई जैसे पोलन ग्रेन्स, कोल्ड एयर, तंबाकू स्मोक करने की वजह से। कौन कौन से जो पैथोजन है जो अस्थमा को या मतलब जो अस्थमा को कराते हैं? फर्स्ट क्या एलर्जन, एलर्जन में जो आ जाते हैं पोलन, पोलन्स। नेक्स्ट क्या है माइट्स, एनिमल डेंडर्स, कॉकरोच। पोलन्स जो पोलन्स क्या है जो फ्लावरिंग जो प्लांट है, जो प्लांट है उसका जो फ्लावरिंग पार्ट है उसका क्या है उस एंथर के अंदर क्या है ये बोन्स होते हैं, और ये जो फाइन स्पोर मतलब छोटे छोटे क्या है स्पोर होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं ड्रग की वजह से। ड्रग क्या है बीटा एंटागोनिस्ट। बीटा एंटागोनिस्ट क्या करती, क्या मेन एक्शन क्या होता है, जो कैटाचिलोमाइंस जो होते हैं उसको क्या जो साइट होती है उसको क्या है ब्लॉक करती है। नशेड्स जो नॉन स्टीरोइड जो एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग है। सल्फाइड बेंजालकोनियम बेंजालकोनियम क्लोराइड। नेक्स्ट बात करते हैं रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन, रिस्पायरेटरी साइनसिटल वायरस, जिसको क्या कहते हैं हम राइनो वायरस। क्या क्या यूज कराता है? ब्रोंकोलाइटिस। ब्रोंकोलाइटिस का मतलब क्या? ब्रोंकोलाइटिस, लाइटिस का मतलब क्या होता है इन्फ्लामेशन, जिसके पीछे ITIS आ जाए उसका मतलब क्या इन्फ्लामेशन। आगे क्या ब्रोंको, ब्रोंको मतलब ब्रोंक्यूल्स, जो ब्रोंक्यूल है उनके अंदर क्या इन्फ्लामेशन होना। नेक्स्ट बात करते हैं एयर पोल्यूशन। एयर पोल्यूशन जैसे कि फॉग हो गया, स्मोक, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ओजोन, सल्फर डाइऑक्साइड। नेक्स्ट कोल्ड एयर, इमोशनल, इमोशनल के अंदर स्ट्रेस, लाफ, एंजाइटी और एक्सरसाइज, ड्राई कोल्ड वेदर स्पेशली। तो नेक्स्ट बात करते हैं कैसे जो अस्थमक पेश जो अस्थमेटिक जो पेशेंट होता है उसको क्या है कैसे जो प्रॉब्लम होती है हार्ट ब्रीथ लेने में। तो लेट्स फर्स्ट क्या जो एयर एंटर द रिस्पायरेटरी सिस्टम फ्रॉम द नोज एंड माउथ एंड ट्रेवल थ्रू द ब्रोंक्यूल ट्यूब्स। फर्स्ट क्या है एयर एंटर करती है रिस्पिरेटरी सिस्टम के थ्रू, रिस्पिरेटरी सिस्टम किसके थ्रू? नोज या माउथ के, तो ट्रैवल करती है जो ब्रोंक्यूल जो ट्यूब है ट्रैक ट्रैक के अंदर ब्रोंक्यूल्स के अंदर जाकर पहुंचती है। तो हम बात करते हैं अस्थमेटिक और नॉन अस्थमेटिक पेशेंट की। तो अस्थमेटिक पहले हम बात करते हैं अस्थमेटिक पर्सन की। इन एन अस्थमेटिक पर्सन द मसल्स ऑफ द ब्रोंक्यूल ट्यूब्स टाइट एंड थिक। जो अस्थमेटिक पर्सन के अंदर जो ब्रोंक्यूल जो मसल्स है या जो ट्यूब्स है वो क्या टाइट एंड थिक हो जाती है, एंड द एयर पासिस बिकम इन्फ्लेम एंड म्यूकस फील्ड मेकिंग इट डिफिकल्ट फ्रॉम एयर म्यू। मतलब जो ब्रोंक्यूल ट्यूब जो टाइट और जो थिक हुई है उसके अंदर क्या है जो म्यूकस या फिल हो जाता है, जिससे कि जो इन्फ्लामेशन होता है, जिससे कि जो एयर है जो पासिज होनी थी वो प्रॉपरली क्या मूव नहीं कर पाती, डिफिकल्टी होती है, जिससे कि जो है उसको जो अस्थमेटिक जो पर्सन है उसको क्या है सांस लेने में क्या है तकलीफ होती है, हार्डली क्या है ब्रीथ करना पड़ता है। जैसे देखिए जो ब्रोंकोल ट्यूब है, ब्रोंकोल ट्यूब में क्या इन्फ्लामेशन हो गई है, जिससे कि जो
और म्यूकस प्रेजेंट होगा जिससे कि जो एयर फ्लो है वो प्रॉपरली नहीं हो पाता है। अब बात करते हैं नॉन एस्थमेटिक पर्सनस की। नॉन एस्थमेटिक पर्सन में क्या है, जो मसल्स है अराउंड द ब्रोंकल ट्यूब आर रिलैक्स रिलैक्स पोजीशन में है एंड द टिश्यू थिन अलोइंग फॉर इजी टू एयर फ्लो। नेक्स्ट जैसे स्ट्रक्चर में देखते हैं हम, फर्स्ट क्या है, ये नॉर्मल एयर वे है। नॉर्मल एयर जैसे ब्रोंकियल ट्यूब है, ब्रोंकियल ट्यूब के ऊपर फर्स्ट पार्ट क्या है, मसल्स, मसल्स के अंदर क्या है, बात क्या है, एयर वाल्व। अब बात करते हैं अस्थमैटिक सिस्टम में क्या है, जो ब्रोंकियल मसल्स है वो क्या है, इन्फ्लेम हो जाना। इन्फ्लेम होने का मतलब क्या है, जो मसल्स है इन्फ्लेम हो जाना, और जो एयर वाल है वो भी क्या है, इन्फ्लेम हो जाती है, जिससे कि जो ब्रोंकियल ट्यूब है वो क्या है, कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है। कॉन्स्ट्रिक्ट का मतलब क्या, सिकुड़ जाना, जिससे कि जो फ्लो हो रहा था एयर का वो प्रॉपरली नहीं हो पा रहा, जिसके अंदर क्या म्यूकस प्रेजेंट हो जाता है, जिससे कि जो पर्सन है उसको क्या है, एस्थमेटिक पर्सन को क्या है, हार्डली क्या ब्रीथ होती है, मतलब सांस लेने में तकलीफ होती है। अब बात करते हैं अस्थमा सिम्टम्स की। फर्स्ट क्या है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, डिफिकल्टी ब्रीथिंग, ड्राई कफ, नाइट कफ, वीजिंग, चेस्ट पेन और टाइटनेस। वीजिंग का मतलब क्या है, जोर जोर से सांस लेना, मतलब हाँफना, जोर जोर से क्या है, सांस लेना। अब बात करते हैं एंटी एस्थमेटिक ड्रग, मतलब जो अस्थमा को ट्रीट करने के जो ड्रग यूज में लाई जाती है उनके बारे में बात करते हैं। मेन एम क्या होता है जो एंटी एस्थमेटिक ड्रग को हम यूज करते हैं, फर्स्ट एम क्या है, जो भी एपिसोडिक जो अटैक है अस्थमा का एक्यूट, उसको क्या है, रिलीव करना। उसके अंदर जो ड्रग यूज में लाते हैं, फर्स्ट ब्रोंकोडायलेटर। ब्रोंकोडायलेटर क्या है, ब्रोंको, ब्रोंको मतलब ब्रोंक्योल्स, डायलेटर का मतलब क्या, डायलेट करना, मतलब जो वे ड्रग जो ब्रोंकोल्स, जो ब्रोंकिया या ब्रोंक्योल्स उनको क्या डायलेट करती है, और जो एयर फ्लो है उसको क्या है, इंक्रीज करती है लंग्स के अंदर। दूसरी क्या है, क्विक रिलीफ मेडिकेशंस। नेक्स्ट जो है, रिड्यूस द फ्रीक्वेंसी ऑफ अटैक एंड नॉक्टर्नल अवेकिंग, मतलब फ्रीक्वेंसी है जो अटैक उसको रिड्यूस करना, कम करना, एंड नॉक्टर्नल अवेकिंग मतलब जो इंसोमनिया, इसमें क्या है, जो इंसोमनिया जो मिडल ऑफ द नाइट अवेकिंग, मिडल ऑफ द नाइट अवेकिंग का मतलब क्या है, इंसोमनिया होना, मतलब नींद ना आना, उसको क्या है, कम रिड्यूस करना, प्रिवेंट करना। इसमें जो ड्रग यूज में लाई जाती है, फर्स्ट क्या है, एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग, प्रोफाइलेटिक और कंट्रोल थेरेपी। प्रोफाइलेटिक का मतलब क्या है, यूज टू प्रिवेंट अ डिजीज फ्रॉम ओक्योरिंग। अब बात करते हैं फर्स्ट अस्थमा फार्माकोलॉजी में, फर्स्ट क्या, ब्रोंकोडायलेटर और एंटी इन्फ्लामेटरी। फर्स्ट हम ब्रोंकोडायलेटर के बारे में पढ़ेंगे। ब्रोंकोडायलेटर, डायलेट ऑफ ब्रोंकियाई एंड ब्रोंक्योल्स। तो ब्रोंकोडायलेटर क्या है, रिलीवर ऑफ ब्रोंकोस्पाज्म। इसमें जो ड्रग है, फर्स्ट बीटा एगोनिस्ट, बीटा टू एगोनिस्ट, जिसको क्या कहते हैं हम, सिंपैथोमाइमेटिक। बीटा टू एगोनिस्ट का वर्क क्या है, क्या करते हैं, जो मसल्स होती है उनको रिलैक्स करती है, जो स्मूथ मसल्स उनको रिलैक्स करती है, डायलेट करती है। इसके अंदर जो ड्रग है, सैल्बुटामोल, ट्रबुटालिन, सैलमेट्रोल, फॉर्मेट्रोल। सैल्बुटोल, ट्रबुटालिन क्या है, शॉर्ट एक्टिंग है, मेन चॉइस इन एक्यूट अटैक ऑफ अस्थमा और इनहेलेशंस। ये ड्रग क्या करती है, जो एडिनल जो साइक्लेज है उसको क्या है, इंक्रीज करती है। एडिनल साइक्लेज क्या है, उसको क्या स्टिमुलेट करना, उसकी एक्टिविटी को क्या है, इंक्रीज करना। नेक्स्ट है सैलमेट्रोल, जो फॉर्मेट्रोल क्या है, लॉन्ग एक्टिंग है, प्रोफाइलेक्स नॉक्टर्नल अस्थमा है। ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। सीएमपी, सीएमपी क्या है, एडनोसिन मोनोफॉस्फेट, इसको क्या है, इंक्रीज करती है। नेक्स्ट बात करते हैं एंटी मुस्केरेनिक। एंटी मुस्केरेनिक क्या है, ब्लॉक करती है एसीएच रिसेप्टर। एसीएच का मतलब क्या, एसिटाइल कोलिन, क्या है कि न्यूरोट्रांसमीटर होता है। इसमें जो ड्रग है, इप्राट्रोपियम जो शॉर्ट एक्टिंग है, टायोट्रोपियम लॉन्ग एक्टिंग है। मेन ड्रग जो चॉइस लिखी जाती है, सीओपीडी, इनहेलेशन। इनहेलेशन क्या है, यूज किया जाता है, जो इनहेलेशन जो रूट के द्वारा क्या दी जाती है। ये क्या करती है, ब्लॉक करती है एम रिसेप्टर। एम मतलब क्या है, मुस्केरिन जो रिसेप्टर को उसको क्या है, ब्लॉक करती है। नेक्स्ट बात करते हैं जैंथाइन डेरिवेटिव। जैंथाइन डेरिवेटिव क्या है, प्लांट एल्कलॉइड होते हैं। प्लांट एल्कलॉइड क्या है, जो इंप्रूव करते हैं ब्रीथिंग जो प्रोसेस है, ब्रीथिंग जो एयर पासिस है उसको क्या है, लंग्स के अंदर क्या इंक्रीज करना, इंप्रूव करना। इसके अंदर जो ड्रग है, थियोफाइलिन जो ओरली चॉइस ऑफ रूट है, इम्यूनोफाइलिन पेरेंटली। ये क्या करते हैं, इनहिबिट करती है फॉस्फोडाइस्ट्रेज को और इंक्रीज करती है सीएमपी पाथवे को। अब नेक्स्ट बात करते हैं एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग। एंटी इन्फ्लामेटरी के अंदर जो है कोर्टिकोस्टेरॉइड, ल्यूकोट्रिन एंटागोनिस्ट और मास्ट सेल स्टेबलाइजर। तो फर्स्ट है कोर्टिकोस्टेरॉइड। कोर्टिकोस्टेरॉइड क्या करते हैं, जो इन्फ्लामेशंस है बॉडी के अंदर उसको क्या कम करना, लोअर करना। लोअर कैसे करती है, जो इम्यून सिस्टम जो एक्टिविटी है उसको रिड्यूस करती है। टाइप ऑफ कोर्टिकोस्टेरॉइड क्या है, फर्स्ट नेचुरल कोर्टिकोस्टेरॉइड। इसके अंदर जो ड्रग है, ग्लुकोकोर्टिकोस्टेरॉइड और मिनरल कोर्टिकोस्टेरॉइड। ग्लुकोकोर्टिकोस्टेरॉइड के अंदर क्या है, कोर्टिसोल और कोर्टिकोस्टेरॉइड। मिनरल कोर्टिकोइड के अंदर क्या है, एल्डोस्टेरॉन और डी
डीऑक्सी कोर्टिकोस्टीरोन्स। नेक्स्ट बात करते हैं सिंथेटिक। सिंथेटिक के अंदर क्या आते हैं? पेडिंसिलोन, बेटामिथासोन और डेक्सामिथासोन। जो कोर्टिकोस्टेरॉइड के जो यूजेज हैं, फर्स्ट रिड्यूस इन्फ्लामेशंस, सुप्रेस द इम्यून रिस्पॉन्स, रिड्यूस नोइजिया वॉमिटिंग्स, रिड्यूस टर्मिनल पेन एज रिप्लेसमेंट थेरेपी। सेरिब्रल ओइडमा। सेरिब्रल ओइडमा क्या होता है? इसमें अंदर क्या होता है, जो ब्रेन के अंदर क्या है, एक फ्लूइड क्या है, बिल्डअप होना, इंक्रीज होना, फ्लूइड ज़्यादा अमाउंट में इंक्रीज होना, बिल्डअप होना, जिससे कि जो प्रेशर इंक्रीज कर देता है ब्रेन के अंदर, तो उसमें क्या कहते हैं, उस स्टेज को क्या है, सेरिब्रल ओइडमा। अब बात करते हैं एडिसन डिजीज। एडिसन डिजीज को क्या कहते हैं हम? हाइपोकोर्टिसोलिज्म। हाइपोकोर्टिसोलिज्म का मतलब क्या है? जो इनसुफिशिएंट अमाउंट ऑफ कोर्टिसोल जो हार्मोन है प्रोड्यूस होना। नेक्स्ट बात करते हैं ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट। ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट क्या है? ल्यूकोट्राइन आर सब्सटेंस जो प्रोड्यूस बाय इन्फ्लामेटरी वाई सेल एंड क्यूज स्पाज्म ऑफ ब्रोंकियल मसल्स। ल्यूकोट्राइन क्या एक सब्सटेंस होता है जो कि वाइट सेल जो है वो प्रोड्यूस करता है, जिससे कि जो ब्रोंकियल मसल्स है क्या उसमें क्या स्पाज्म होना, क्योज होना, इन्फ्लामेशन होना। ड्रग आर बिकम अवेलेबल विच प्रिवेंट स्पाज्म बाय ब्लॉकिंग एक्शन ऑफ ल्यूकोट्राइन। जो ड्रग अवेलेबल है जो कि जो एक्शन है जो इसका ल्यूकोट्राइन का, उसको क्या ब्लॉक करती है, सो प्रिवेंट इन्फ्लामेशन। इन्फ्लामेशन में क्या है? प्रिवेंट करती है। तो ड्रग का नाम क्या है? मोन्टेलुकास्ट। सेकंड जो ड्रग है जफिरोलुकास्ट। नेक्स्ट बात करते हैं मास्ट सेल स्टेबलाइजर। मास्ट सेल स्टेबलाइजर क्या है? मास्ट सेल स्टेबलाइजर वर्क टू प्रिवेंट एलर्जी सेल। मास्ट सेल स्टेबलाइजर क्या है? वर्क करते हैं, प्रिवेंट करते हैं एलर्जी सेल से। एलर्जी सेल किससे? कॉल्ड मास्ट सेल से। मास्ट सेल क्या होती है? वो फ्रॉम ब्रेकिंग होती है, ओपन एंड रिलीज करती है केमिकल जो कि हेल्प होते हैं इन्फ्लामेशन क्योज कराने में। तो मास्ट सेल क्या है? उसी जो मास्ट सेल स्टेबलाइजर क्या है? जो उसी मास्ट सेल से जो ब्रेकिंग होकर जो केमिकल जो रिलीज हो रहे थे उनको रोकती है। मतलब जो मास्ट सेल क्या है उसको ब्रेकिंग नहीं होने देती, उसको रोक के रखती है, जिससे कि जो है केमिकल क्या रिलीज नहीं हो पाते। जैसे कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें, इनहिबिट मास्ट सेल एक्टिविटी, प्रिवेंट द रिलीज ऑफ एलर्जिक मीडिएटर लाइक हिस्टामिन, सेरोटोनिन। दिस केमिकल आर इसेंशियल फॉर एन इन्फ्लामेशन एंड एलर्जिक रिएक्शन। अब बात करते हैं हम ड्रग एग्जाम्पल की। क्रोमाइलन सोडियम, सोडियम क्रोमोग्लाइकेट, कीटोट्रोफिन। यूजेज जो है डिक्रीज इन्फ्लामेशन और ब्रोंकोस्पाज्म, डिक्रीज एलर्जिक रिएक्शन, रिहाइंटस एंड कंजक्टिवाइटिस। एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो इसके अंदर जो हेडेक, डिजीनेस, ड्राई माउथ, नेजल इरिटेशन। अब हमने एंटीएस्थमेटिक ड्रग के बारे में पढ़ा। अब हम बात करते हैं कफ के बारे में। कफ क्या है? कफ इज अ रिफ्लेक्स एंड नेचुरल रिस्पॉन्स सो इरिटेंट विच हेल्प टू क्लियर द लार्ज ब्रीथिंग पासेज फ्रॉम सिक्रेशन एंड फॉरेन पार्टिकल एंड माइक्रोब्स। मैकेनिज्म ऑफ क्या है कफ रिफ्लेक्स का? फर्स्ट क्या जो कफ रिफ्लेक्स इनिशिएटेड बाय केमिकली एंड मैकेनिकल स्टिमुली। जो केमिकली जो मैकेनिकल जो स्टिमुली है जो वो क्या रिफ्लेक्स को कराते हैं। दिस इज कैरिड बाय द एफेरेंट विच टाइप सी टाइप 1 फाइबर इनवर्ट फेरिंग्स लैरिंग्स एयरवे टर्मिनल ब्रोंकियल एंड रंग प्राइचिमा। उसके बाद क्या है जो एफेरेंट जो ट्राइवल जो वाया वैगस एंड स्पोरियल लैरिंजियल नर्व एंटियस इन द ब्रेन सिस्टम इज कफ सेंटर efferent travel via vagus pharynx spinal motor nerve to the larynx trachea bronchi diaphragm and produce cough। अब बात करते हैं कफ ड्रग की। जो कफ ड्रग हम यूज करते हैं, फर्स्ट क्या है कफ दो तरह का होता है, प्रोडक्टिव और ड्राई कफ। प्रोडक्टिव कफ क्या होता है? इट इज अ टाइप ऑफ कफ दैट प्रोड्यूस म्यूकस एंड फेल्गम। म्यूकस फेल्गम का मतलब क्या है? जो बलगम आना। तो प्रोडक्टिव कफ क्या है? इट इज अ टाइप ऑफ कफ दैट प्रोड्यूस म्यूकस एंड फेल्गम्स। इनके अंदर जो ड्रग यूज किया फर्स्ट है एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट क्या है? वो ड्रग जो हेल्प करती है रिमूवल ऑफ सिक्रेशन ऑफ रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट एंड मुकोलाइटिक एजेंट। मुकोलाइटिक के एजेंट क्या आते हैं? जो अपर एंड लोअर जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है उसके अंदर क्या जो क्लियरेंस करना म्यूकस को, जो ब्रोंकियल ट्यूब है उनके अंदर, एंड प्रोड्यूस लिक्विडेशन ऑफ म्यूकस एक्सपेक्टोरेशन ईजियर। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो इंक्रीज ब्रोंकियल सिक्रेशंस और रिड्यूस इट विस्कोसिटी। उसकी विस्कोसिटी को इंक्रीज करना और जो ब्रोंकियल सिक्रेशन है उसको बढ़ाना। ड्रग एग्जाम्पल जो ड्रग यूज की जाती है, सोडियम पोटासियम सिट्रेट। यूजेज क्या है? क्रोनिक प्रोडक्टिव थिक म्यूकस प्रोडक्शन। एलर्जिक एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो एलर्जिक रिएक्शन और गैस्ट्रिक इरिटेशंस। नेक्स्ट जो इसमें टाइप यूज करते हैं मुकोलाइटिक। मुकोलाइटिक क्या है? मेकिंग द स्पूटम लेस स्टिकी एंड इजियर टू कफ। मुकोलाइटिक
एजेंट क्या होता है, जो स्पूटम्स होता है उसको क्या लेस स्टिकी बनाते हैं, जिससे कि ईजियर हो उसके टू कफ। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो डिक्रीज म्यूकस विस्कोसिटी बाय ब्रेकिंग एल्टर, मतलब चेंज करना म्यूकोप्रोटीन जो प्रेजेंट रहता है इन स्पूटम, जो म्यूकोप्रोटीन उसको क्या चेंज करता है, जो विस्कोसिटी उनको डिक्रीज करता है। ड्रग जो यूज में लाई जाती है ब्रोमोहेक्सिन, एसिटाइलसिस्टिन, एम्ब्रोक्सोल और कार्बोसिस्टेन। यूजेज की बात करें तो जो ट्रीट एबनॉर्मल विस्किड और थिक एंड हार्ड म्यूकस, यूज एन एंटीडोट फॉर एसिटामिनोफेन और डोज। एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो स्टोमेटाइटिस, ड्रोजीनेस, डोजिया वोमिटिंग, ब्रोंकोस्पाज्म। अब बात करते हैं ड्राई कफ। ड्राई कफ क्या है? इट इज अ टाइप ऑफ कफ दैट डज नॉट प्रोड्यूस स्पूटम और फैल्गम, मतलब जिस बलगम ना, मतलब क्या सूखी खांसी। इसके अंदर जो ड्रग यूज मिलाई जाती है, फर्स्ट एंटीटूसी। एंटीटूसी का एक कफ प्रेजेंट है। इसके अंदर जो ड्रग है अपोइड और नॉन अपोइड यूज की जाती है। अपोइड क्या होती है? वो सुप्रेस द कफ रिफ्लेक्स बाय डायरेक्ट एक्शन ऑन द कफ सेंटर इन द मेडुला। एग्जाम्पल जैसे कोडीन, फोलोकोडीन, इराइलमोर्फिन्स। नेक्स्ट है नॉन अपोइड। नॉन अपोइड क्या करती है? सुप्रेस द कफ रिफ्लेक्स बाय नंबिंग द स्ट्रेंथ रिसेप्टर द रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट, प्रिवेंट द कफ रिफ्लेक्स बीइंग स्टिमुलेटेड। एग्जाम्पल नोस्कापिन, डेक्सोमिथोर्फिन। नेक्स्ट जो है एंटीहिस्टामिन। एंटीहिस्टामिन क्या करती है? वो ड्रग जो है यूज करते हैं हम, वो ट्रीटमेंट करती है एलर्जिक डिसऑर्डर या अदर कंडीशंस का। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या? ड्रग ब्लॉक द इफेक्ट ऑफ हिस्टामिन एंड इट रिसेप्टर, दे आल्सो सम सॉर्ट ऑफ सेडेशंस। ड्रग एग्जांपल की बात करें तो डाइफिनहाइड्रामिन, प्रोमिथाजिन, क्लोरफिनार्मिन्स। यूज जो है हाइप्नोटिक्स, एलर्जिक रिएक्शन, माइल्ड सेडेटिव में इसका यूज किया जाता है। एडवर्स इफेक्ट जो है ड्राइनेस ऑफ माउथ, मतलब सूखापन होना माउथ में, कन्वर्जेंस या ब्लरिंग विजन। तो दोस्तों जो आज हमने जो है रिस्पायरेटरी सिस्टम से जो रिलेटेड जो डिसऑर्डर थे उनके ट्रीट करने के लिए जो ड्रग यूज में लाई जाती थी उनके बारे में पढ़ा था। तो दोस्तों आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है उसको ऑन कर ले, जिससे कि जो मेरी न्यू वीडियो जो भी आने वाली है उसका जो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।